अरे इसकी तो आंखें बंद है। चलो मैं जल्दी से देख लेता हूँ इन दोनों प्लेट में क्या रखा है। अरे यार इसमें तो चिली सॉस है और इसमें तो टोमेटो सॉस रखी है। चलो मैं जल्दी से अपनी आंखें बंद कर लेता हूँ, कहीं पिंकी मुझे देख न ले। अरे मैंने तो सब देख लिया है, इसने तो चीटिंग की है। चलो मैं जल्दी से इसको टोमेटो वाली सॉस में डुबा कर खा लेती हूँ। अरे यार ये तो बहुत ज्यादा तीखा है। अरे मैंने तो इसको उल्लू बना दिया। अरे ये तो टेस्टी था। चलो मैं तो इस साइड डुबा कर खाऊंगा, लेकिन दोस्तों इसे देखने से पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो अब इसको खाकर देख लेता हूँ। अरे यार ये तो बहुत ज्यादा तीखा है, इसे खाने में तो पूरा मुंह जल गया।